हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम बना रहे हैं क्रिस्पी कुरकुरे स्वीट कॉर्न। सो लेट्स स्टार्ट विद क्रिस्पी बेबी कॉर्न बनाने के लिए हमने सबसे पहले कॉर्न को बॉईल कर लिया पानी में, उसमें सॉल्ट ऐड करके उसे अच्छे से बॉईल कर लिया। उसके बाद हमने राइस फ्लावर का बैटर बना लिया, इसमें चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो को मिला के। उसके बाद हमने बेबी कॉर्न को अच्छे से कॉर्न फ्लावर से कोट कर लिया और फिर डिप कर दिया अपने बैटर में और उसको फ्राई कर लिया अच्छे से। 2 से 3 मिनट तक हमने इसे फ्राई कर लिया और आपके ये क्रिस्पी गोल्डन बेबी कॉर्न रेडी हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी बने थे एंड आप लोग भी इसे अपने घर पे ज़रूर से ट्राई करें एंड डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल फॉर मोर सच अमेजिंग रेसिपी। नाउ इट्स माय